फ्रेंड्स मेरा दोनों डिलीवरी आ चुका है। तो देखिए भाई कितना बड़ा बड़ा डिलीवरी का प्रोडक्ट है, पैकेजिंग एकदम मस्त है। अभी आप लोगों को दिखाते हैं हम। तो ये देख सकते हैं पैकेजिंग। ये जो पहला प्रोडक्ट है ये है मेरा ट्राइपॉड है, ब्लॉगिंग के ट्राइपॉड। और ये देखो भाई क्या पैकेजिंग किया है, एकदम मस्त। अमेजन प्राइम है ना, मेरा प्राइम मेंबरशिप, इसलिए पूरा मस्त पैकेजिंग किया है। ये यहाँ पे कीबोर्ड है, जेरोनिक का कीबोर्ड। तो एकदम मस्त आज अनबॉक्सिंग करेंगे। तो पहले आज मैं कीबोर्ड का अनबॉक्सिंग करूँगा, फिर नेक्स्ट वीडियो में ये ट्राइपॉड का अनबॉक्सिंग करूँगा। तो वीडियो को हाफ बंद करते हैं और घर पे चलते हैं, चलिए। तो फ्रेंड्स क्योंकि पैकेजिंग बहुत ही बड़ा है तो इधर पे मुझे अनबॉक्सिंग करना पड़ेगा इसको। इधर पे ये कवर खोल के घर पे लेके जाता है। तो वीडियो को देखिए पॉज करके, देख सकते हैं ऐसा कुछ है इसका लुक। अभी घर पे ले जाके इसका पूरा सेटअप करेंगे और आप लोग को दिखाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ है हम लोग का जेब्रोनिक का जेब के M2100 USB मल्टीमीडिया कीबोर्ड। हम लोग देख सकते हैं ऐसा कुछ है पैकेजिंग में, जो कि अमेजोन से मैं लाया था 296 में। और आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, USB इंटरफेस, 12 डेडिकेटेड हॉट कीज, मॉड्यूलर डिज़ाइन, प्लग एंड प्ले विद टोपी की। तो इसको अनबॉक्सिंग करते हैं। आपको यहाँ पे ये देखिए, आपको देखने को मिल जाएगा 12 डेडिकेटेड हॉट कीज। और ये रहा कीबोर्ड का कुछ डिज़ाइन, यहाँ पे काफ़ी कंफर्टेबल है जेब्रोनिक का। और कीबोर्ड सब भी बहुत ही अच्छा है, जो टाइप करके आप लोग को बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आपको यहाँ पे देखिए रूपी कीबोर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। ऐसा ही कुछ है इंटरफेस। आपको बैक का व्यू दिखा देते हैं हम, कंफर्टेबल है यहाँ पे बैक व्यू में भी इन लोगों ने। ये रहा बैक का व्यू कुछ ऐसा। और यहाँ पे आपका कंफर्ट के हिसाब से आप लोग यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं। ये दो चीज़ें दी यहाँ पे। तो ऐसे करके हम थोड़ा सा कंफर्टेबल, आप लोगों को जैसे कंफर्टेबल लगेगा वैसे आप एडजस्ट कर सकते हैं इनको। तो यही था जेब्रोनिक का कीबोर्ड का आउटलुक एंड डिज़ाइन और अनबॉक्सिंग। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। थैंक यू सो मच।